फिर एक होती है इसके भी आगे, वो परावाणी होती है। फिर नस नाड़ियों में उसे छू लो तो आपके नाम चलने लगेगा। जैसे तुकाराम जी महाराज जहां चरण रख देते तो भूमि बोलती थी विठल विठल विठल। उनके नामदेव जी की सेवा में रहती थी जनाबाई, वो कंडे थापते विठल विठल अंदर से जपते हुए परावाणी से, तो उनकी नस नस नाड़ियों में विठल विठल विठल। तो कबीरदास जी नामदेव जी से मिलने के लिए गए थे, तो देखा वहां बातचीत हो रही, दो चार माताएं खड़ी, तो वो जनाबाई जी कह रहे थे कंडे मेरे, तो बोले तुम्हारे कंडे की पहचान क्या है? बोले कान में लगा के देख लो, कंडा से निकलता होगा विठल विठल विठल। तो कबीरदास जी ने भी लगा के देखा तो निकल विठल विठल, मतलब जड़ वस्तु से नाम निकल रहा है। नाम का एक अद्भुत प्रभाव। जैसे ज्ञानदेव जी ने देखा चांगदेव नाम का एक बड़ा योगी शेर पर सवार होकर सांप की चाबुक लेके आ रहा है मिलने, तो चबूतरे में बैठे थे मिट्टी कोसी से कहा चलो, वो चल दिया। जड़ चबूतरे में चैतन्य चलने की सामर्थ्य, नाम जापक में बहुत दिव्यता होती है। तो जो परावाणी से नाम, मानसिक नाम, उपांशु नाम, फिर ये वैखरी नाम जिसे आप सुन सकते हैं, ऐसे नाम का जप होता है। जो परावाणी में होता है वो सिद्ध पुरुष हो जाता है। पर इस